Okay, so today's last lecture of this lecture series is from Dr. Shalini Saxena, who is Assistant Professor of Botany in Bareilly College, Bareilly. And we have been together in Bareilly College, Bareilly, and I think she is 2 or 3 or 4 years junior to me. So for the formal welcome, I invite Dr. Nirupama Dalakoti, Assistant Professor from Government Degree College, Bajpur. Over to you, Nirupama. Thank you so much, Adar sir. Good morning, everyone. I welcome you all in today's session of Invited Lecture Series on Biological Science 2020. I am honored to introduce our eminent speaker for today's session, Dr. Shalini Saxena, Assistant Professor, Department of Botany, Bareilly College, Bareilly. Dr. Shalini Saxena is qualified CSIR, NET, GRF, and SRF Life Sciences. Dr. Saxena has 16 years of teaching and research experience. Dr. Shalini Saxena has published 12 research papers in various national and international journals and 2 books chapters. Dr. Shalini Saxena has attended 22 national and international seminars and conferences. Dr. Saxena is presently working on synthetic food dyes. We are very privileged to have you on this lecture series. Now I would like to request ma'am to present her lecture. Over to you, ma'am, please. Thank you, Nirupama ma'am, for your kind words. First of all, I would like to express my deep sense of gratitude to Dr. Adarsh Pandey sir, very dynamic and competent director of SRBS, who has been teacher of mine. And I would like to thanks whole organizing team of SRBS, Dr. Atul Upreti sir, Dr. Nirupama ma'am, and all the other teachers who are present over here, and all the students who are present, who are joining us. Thanks for inviting me and giving me this opportunity to present my lecture and to interact in this situation with the students. Sir, मैं आपके लिए कुछ आपके लिए और पूरी SRBS टीम के लिए कुछ दो शब्द कहना चाहती हूँ, दो लाइन कहना चाहती हूँ, अगर आप इजाजत दें तो मैं कहूँ. बिल्कुल बिल्कुल. प्रश्नों के इस महापर्व में समाधान के वृक्ष लगाएं. प्रश्नों के इस महापर्व में समाधान के वृक्ष लगाएं. कुछ तो अंधियारा कम होगा, आओ मिलकर दीप जलाएं. ये वर्ड्स सर स्पेशली सर आपके उस एफर्ट्स के लिए है जो पूरे लॉकडाउन पीरियड में इस पैंडेमिक सिचुएशन में जो आप एफर्ट्स कर रहे हैं. During this situation, organizing such type of events creates a great enthusiasm as well as provides moral support to us. Thank you so much, sir. Now, I would like, with these words, I would like to start my presentation. My presentation is on the topic genetic code. Start, kare, sir? Yes, ma'am. Okay. Sure. Start. स्क्रीन पे क्लिक करो तो नीचे आएगा प्रेजेंट नाउ. जी सर, उसी से कर रही हो? शुरू हो रहा है. माय प्रेजेंटेशन इज ऑन द टॉपिक जेनेटिक कोड. सी दिस स्लाइड. दीज आर द सीड्स ऑफ फाइकस बेंगलेंसिस. फाइकस बेंगलेंसिस मींस बरगद के सीड्स है. As it is visible in the picture, the seeds are very small in size, but each seed contains the complete information, complete genetic information that such a giant tree will be formed. So these small seeds contains a complete genetic information that after germination, a giant tree will be formed. So the question arises, in what manner this genetic information existed?
And the answer is DNA and RNA. DNA and RNA are really wonder molecules. These are information molecules because they contain all the necessary important genetic information in them. Now, in what form genetic information existed? So, as we know that DNA is a polynucleotide which consists of deoxyribose sugar, phosphate, and nitrogenous bases, A, T, G, and C. So, the genetic information must be present in these three components, in either of the component or in all the three components, deoxyribose sugar, phosphate, and nitrogenous bases. But as we know that sugar phosphate backbone is same in all the organisms. So the information must reside in the sequence of the four nucleotides A, T, G, and C. A, T, G, C are the four letters, or you can say these are the important molecules which contain all the necessary genetic information. And there has been a collinearity between DNA nitrogenous base sequence and the nitrogenous sequence and the amino acid sequence of the protein molecule. Aur iske liye ek scientist se Sara bhai jinhone sabse pehle ye confirm kiya tha ki jis tarah se amino acid ki sequence specific hoti hai jisse protein banta hai aur usi tarah se ATGC jo nitrogenous bases hain इनकी भी जो सीक्वेंस है वो बहुत स्पेसिफिक है. इट मींस इन किसी भी तरह से ये दोनों आपस में रिलेटेड हैं. सम हाउ दे आर रिलेटेड, नाइट्रोजिनस बेसिस एंड द सीक्वेंस ऑफ अमीनो एसिड इन प्रोटीन मॉलिक्यूल. सो द फोर नाइट्रोजिनस बेसिस आर फोर अल्फाबेट्स ऑफ डीएनए. एज वी नो देयर आर 26 अल्फाबेट्स इन आवर इंग्लिश वोकैबुलरी and countless words are formed from these 26 letters. Similarly, in the living system, we have four alphabets, A, T, G, C, which form countless information. And this information is in form of codons, and these codons are called, any coded message is called cryptogram. Now, first of all, I would like to explain whether the information is articulated form or it is in coded form. Suppose it is in articulated form. So articulated language contains so many symbols, so many words, grammar, and too much space, which is not visible with the DNA. So the language must be in coded form. So it is clear that it is not in articulated language, it is a coded language. And this coded language is in form of base sequence information that specifies the amino acid sequence of polypeptide, which is called genetic code. This is the simple central dogma of molecular biology. Central dogma describes how genetic information flows. Genetic information flows from DNA to protein, and it takes place in two steps. In the first step, transcription takes place, and by the transcription, DNA forms single-stranded mRNA. And this is the process of complementary base pairing. See this slide? This is simply complement base pairing. T का कॉम्प्लीमेंट्री A, A का कॉम्प्लीमेंट्री U, और इस तरह से जो ट्रांसक्रिप्शन है, ट्रांसक्रिप्शन में डबल स्ट्रैंडेड डीएनए सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाता है जो कि ट्रांसक्रिप्शन कहलाता है. ट्रांसक्रिप्शन का मीनिंग है कि लैंग्वेज को, एक लैंग्वेज है और उसको दूसरी फॉर्म में चेंज कर दिया गया है. तो डीएनए की लैंग्वेज भी कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग है और उसको भी चेंज कर दिया गया है नाइट्रोजिनस बेसिस की फॉर्म में, एमआरएनए में. And in the second step, this mRNA translates to language of amino acids. This is called
ट्रांसलेशन। अगर आप सिंपल ट्रांसलेशन शब्द का मतलब देखें, केवल लिटरल मीनिंग, तो ट्रांसलेशन का मतलब होता है एक भाषा का दूसरी भाषा में अनुवाद करना। यहाँ पर जो एमआरएनए की लैंग्वेज है, इट इज इन फॉर्म ऑफ कोडॉन्स, और जो प्रोटीन की लैंग्वेज है, दैट इज इन फॉर्म ऑफ अमाइनो एसिड्स। तो यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग नहीं है, इट इज समवॉट डिफरेंट। यहाँ पर जो लैंग्वेज है वो नाइट्रोजिनस बेसिस है, और यहाँ जो लैंग्वेज है वो अमाइनो एसिड्स है। तो ट्रांसलेशन इज अ प्रोसेस इन विच एमआरएनए कन्वर्ट्स इट्स लेटर्स इनटू द अमाइनो एसिड्स, एंड दीज आर वेरी स्पेसिफिक। जस्ट लाइक इफ वी कैन चेंज, इफ वी चेंज दिस न्यूक्लियोटाइड या राइबो न्यूक्लियोटाइड, दैन द कंप्लीट जेनेटिक इंफॉर्मेशन विल चेंज, एंड दिस रीडिंग फ्रेम विल ऑल्सो बी चेंज्ड। This is again simplified form of transcription and translation. This is DNA. After transcription, RNA is formed, and this mRNA contains codons, and each codon specifies a specific amino acids, and these amino acids together form protein molecules. Now, again, a question arises: what is the possible size of this codon? And George Gamow was the first who postulated that a three-letter code must be employed to encode the 20 standard amino acids used by living cells to build protein. हालांकि अब लगभग 23 amino acids discover हो गए हैं, लेकिन जिस time ये discovery की गई थी तब 20 amino acids standard amino acids को लेकर discover किया गया था। तो George Gamow was the first to postulate द पॉसिबल साइज ऑफ जेनेटिक कोड। तो इतना क्लियर हो गया कि जेनेटिक कोड जो है न्यूक्लियोटाइड की सीक्वेंस में प्रेजेंट है, और फिर उसके लिए डिफरेंट अजम्पशंस दिए गए। सपोज फर्स्ट अजम्पशन इज दैट जेनेटिक कोड इज सिंगलेट। जैसे हमने मान लिया कि जेनेटिक कोड सिंगलेट है, यानी कि जो 4 नाइट्रोजिनस बेसिस है उन्हीं में जेनेटिक इंफॉर्मेशन हिडन है। तो इस हिसाब से अगर आप देखें तो केवल 4 अमीनो एसिड कोड होंगे, 4 लेटर्स हो गए और उनसे बनने वाले 4 अमीनो एसिड्स। फिर ये, लेकिन ये जो 4 हैं अमीनो एसिड्स, ये हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वी हैव 20 अमीनो एसिड्स टू बी सिंथेसाइज्ड। नाउ सेकेंडली, सपोज वी हैव अज्यूम्ड दैट जेनेटिक कोड इज डबलेट, यानी ये मान लिया गया कि जेनेटिक कोड 2 लेटर से मिलकर बना है। डिफरेंट पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो गए, 4 × 4 = 16 आप बना के देखेंगे तो टोटल 16 पॉसिबल कॉम्बिनेशन बनेंगे, और वो 16 पॉसिबल कॉम्बिनेशन केवल 16 अमाइनो एसिड्स को कोड या स्पेसिफाई कर सकते हैं। दीज आर नॉट एनफ टू एक्सप्लेन हाउ 20 अमीनो एसिड्स आर सिंथेसाइज। नाउ थर्डली, वी हैव अज्यूम्ड दैट जेनेटिक कोड इज ट्रिपलेट। ट्रिपलेट मीन्स द जेनेटिक कोड कंसिस्ट ऑफ 3-letter code, AUG, GUG, like that. And in this way, total 64 possible combinations are formed. And these 64 codons are more than enough to code 20 amino acids. But this is not a mathematical calculation. Many scientific evidences are also present, which clearly explain that genetic code is triplet. Not single assumption is used to ascertain that genetic code is triplet. There are so many examples, there are so many practical evidences which clearly indicate that genetic code is triplet. And the most important one is the experiment of Crick and his co-worker. Ji sir. Hello. सर, मेरी आवाज सुनाई दे रही है? यस मैम। हेलो। हाँ, तो जो क्रिक थे, उन्होंने सबसे पहले, क्रिक एंड हिज कोवर्कर एक्सप्लेन्ड द नेचर ऑफ ट्रिपलेट कोड, और उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट के लिए एक म्यूटाजेन का उपयोग किया था T4 बैक्टीरियोफेज पर प्रोफ्लेविन। उस प्रोफ्लेविन म्यूटाजेन की खास बात थी
कि वो कहीं भी डीएनए सीक्वेंस में किसी भी बेस पेयर को डिलीट कर सकता था या ऐड कर सकता था, और किसी भी बेस पेयर के एडिशन और डिलीशन से जो सीक्वेंस है उसका पूरा रीडिंग फ्रेम चेंज होता है। अगर आप इस स्लाइड को गौर से देखें तो आप देखेंगे ये जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है ये स्पेसिफाई कर रही है एस्पार्टेट को, सी जी ए सी जी ए सी जी ए सी ये सब स्पेसिफाई करते हैं एस्पार्टेट को। तो जो बनने वाला प्रोटीन है इट कंसिस्ट ऑफ मैनी अमाइनो एसिड्स ऑफ एस्पार्टेट। नाउ व्हेन प्रोफ्लेविन वाज यूज्ड एज ए म्यूटाजेन वन बेस वाज एडेड एंड व्हेन दिस वन बेस वाज एडेड इट चेंज द कंप्लीट रीडिंग फ्रेम। आप देखिए पहले जीएसी जीएसी था और जैसे ही इसमें एक बेस को ऐड किया तो इसने यहां से पूरा रीडिंग फ्रेम चेंज कर दिया और उससे स्पेसिफाई होने वाले जो भी अमाइनो एसिड्स हैं वो भी चेंज हो गए। सेकेंडली सेकेंड टू बेसेस वर एडेड, अगेन द कंप्लीट रीडिंग फ्रेम हैज बीन चेंज्ड एंड व्हेन थर्ड बेस वाज एडेड ए कंप्लीट कोडॉन इज फॉर्म्ड एंड दिस कोडॉन स्पेसिफाइज ल्यूसीन एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट that the reading frame was recovered. आप देखिए aspartate, aspartate और यहाँ पर leucine बीच में add हो गया है और फिर से aspartate, aspartate, aspartate. तो इस तरह से experiment से Crick और उनके colleagues ने ये prove किया कि जो genetic code का size है वो triplet है, it consists of three ribonucleotides. So it is clear that genetic code is a dictionary that corresponds with the sequence of nucleotides and sequence of amino acids, and words in a dictionary are in the form of codons, and the possible combinations are total 64 codons, and out of 64 codons 61 codons are called sense codons which specify any amino acids. However, 3 codons are called stop codons or nonsense codons because they do not specify any amino acid. Now, the most important thing is deciphering the genetic code. What is the meaning of decipher? Decipher means interpretation. Interpretation means changing a language into a normal language. Yani jo coded language hai, isko normal language mein convert karna kehlata hai decipher karna. और डेसीफर जेनेटिक कोड को डेसीफर करने का काम किया था मार्शल नीरनबर्ग एंड हेनरिक मथाई, और इन्होंने मॉलिक्यूलर बायोलॉजी की फील्ड में एक बहुत बड़ा काम किया जिसके लिए इनको नोबेल प्राइज भी बाद में दिया गया। इन 1961 एट द नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ दे कंटिन्यूड ए प्रिसाइज एंड लॉजिकल सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट टू क्रैक द जेनेटिक कोड and they were among the first to characterize specific coding sequence. और इन्होंने पूरा experiment से जितने codons 64 codons थे उन सब codons को decode किया या decipher किया। क्या experiment किया इन्होंने ये हम आपको अभी बताते हैं। This is Nirenberg. इन्होंने अपने experiment के लिए आपने term पढ़े होंगे in vivo and in vitro. इन वीवो मीन्स जब हम कोई भी एक्सपेरिमेंट नेचुरल कंडीशंस में करते हैं, लिविंग सिस्टम में करते हैं, तो वो कहलाता है इन वीवो सिस्टम। और जब किसी भी एक्सपेरिमेंट को लैब में या टेस्ट ट्यूब में आर्टिफिशियल कंडीशंस में किया जाता है देन इट इज कॉल्ड इन विट्रो कंडीशन। तो नीरनबर्ग ने अपना नीरनबर्ग एंड हिज कोवर्कर्स दे कंडक्टेड हिज एक्सपेरिमेंट देयर एक्सपेरिमेंट इन विट्रो, और इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट के लिए ई कोलाई की सेल्स को लिसिस करके एक सेल फ्री सिस्टम बनाया। सेल फ्री सिस्टम का मतलब सेल की लिसिस कर दी और उसके जितने भी कंपोनेंट्स हैं दे पुट ऑल द कंपोनेंट्स इन ए टेस्ट ट्यूब विच कैन सिंथेसाइज प्रोटीन। यानी प्रोटीन सिंथेसाइज करने के लिए टीआरएनए मॉलिक्यूल्स और जितनी भी राइबोसोम्स और एंजाइम्स रिक्वायर्ड होते हैं वो सब एंजाइम्स उन्होंने एक टेस्ट ट्यूब में ऐड किए, और ऐड करने के बाद ये देखिए इस आप इस स्लाइड से क्लियर होगा यहाँ पर इन्होंने डीएनए को डीएनए
एज एंजाइम के द्वारा उसकी लिसिस कर दी, जिससे जो ई कोलाई का डीएनए है वो अपना एमआरएनए सिंथेसाइज ना कर पाए। और उसके बाद उन्होंने आर्टिफिशियली सिंथेसाइज किया एमआरएनए और फिर डाले 20 अमाइनो एसिड्स। 20 अमाइनो एसिड्स में उन्होंने दो कैटेगरीज बनाई, हॉट अमाइनो एसिड्स एंड कोल्ड अमाइनो एसिड्स। हॉट अमाइनो एसिड वो अमाइनो एसिड था जो कार्बन 14 से रेडियो लेबल्ड था, जबकि कोल्ड अमाइनो एसिड्स वो थे जो कि अनलेबल्ड थे। तो आपको समझ में आ गया होगा, टेस्ट ट्यूब में उन्होंने ई कोलाई का सेल फ्री एक्सट्रैक्ट लिया और जितने भी प्रोटीन सिंथेसिस के लिए रिक्वायर्ड कंपोनेंट्स होते हैं उन सारे कंपोनेंट्स को ऐड किया, ई कोलाई के डीएनए को खत्म कर दिया, लिसिस कर दी, जिससे वो अपना एमआरएनए ना बना सके। एक उन्होंने सिंथेटिक एमआरएनए यूज किया, सबसे पहले उन्होंने पॉली यू एमआरएनए को अपने एक्सपेरिमेंट में यूज किया था। उसके बाद उन्होंने 20 अमाइनो एसिड्स लिए, 20 अमाइनो एसिड्स में हर बार सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट्स किए, हर बार एक अमाइनो एसिड को रेडियो लेबल किया और बाकी 19 को अनलेबल्ड रखा। जो रेडियो लेबल्ड अमाइनो एसिड था उसको कहा गया हॉट अमाइनो एसिड और जितने अनलेबल्ड थे उनको कहा गया कोल्ड अमाइनो एसिड। और फिर उसके बाद जब प्रोटीन्स को एनालाइज किया गया तो सबसे पहले उन्होंने देखा कि पॉली यूरेसिल आरएनए लीड टू द प्रोडक्शन ऑफ फिनाइल एलानिन, यानी जो पहला प्रोटीन बना वो बना, जो पहला अमाइनो एसिड इनकॉर्पोरेट हुआ वो था फिनाइल एलानाइन। तो इस तरह से पहला कोड जिसे क्रैक किया गया वो था पॉली यूरेसिल, और पहला अमाइनो एसिड जिसको क्रैक किया गया दैट वाज फिनाइल एलानाइन। तो इस तरह से इन्होंने धीरे धीरे करके सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट किया और लगभग सारे ही जितने भी जेनेटिक कोड थे 64 उन सबका क्रैक किया, डीकोड किया। ये है क्रैकिंग द कोड, एक क्लेवर एक्सपेरिमेंट। क्लेवर एक्सपेरिमेंट इसलिए कहा गया क्योंकि उन्होंने सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट किया और बहुत स्मार्टली पूरा एक आर्टिफिशियल सिस्टम तैयार करके जेनेटिक कोड को डीकोड किया। आप देखेंगे नीरनबर्ग ने टोटल 47 अमाइनो जेनेटिक कोड जो 64 है उसमें से जो 47 है वो नीरनबर्ग ने किए, और जबकि हर गोबिंद खुराना ने इंडिपेंडेंटली 17 को डीकोड किया। तो इस तरह से पूरे 64 कोडॉन्स की डीकोडिंग की गई बाय नीरनबर्ग एंड खुराना। और यहां पर आप देखेंगे दिस इज रीडिंग फ्रेम, व्हाई डिड द रेड बैट ईट द फैट रेड। अब यहां पर आप एक भी वर्ड डिलीट कर दे या ऐड कर दे तो पूरा रीडिंग फ्रेम चेंज हो सकता है, पूरा रीडिंग फ्रेम चेंज हो जाएगा। चेंजिंग ए सिंगल लेटर कैन चेंज द कंप्लीट सेंटेंस। दिस इज द स्लाइड शोइंग रॉबर्ट हॉली, टीआरएनए पे उन्होंने अपना टीआरएनए का मॉडल दिया था, क्लोवर लीफ मॉडल, हरगोविंद खुराना एंड मार्शल नीरनबर्ग, और इन तीनों को ही ज्वाइंटली नोबेल प्राइज दिया गया इन 1968 में। और ये मॉलिकुलर बायोलॉजी की फील्ड में एक बहुत बड़ा काम था, और न्यूयॉर्क टाइम्स में एक न्यूज छपी थी उस टाइम में कि हाइड्रोजन बम और एटम बम बनाने से भी बड़ा काम बायोलॉजिस्ट ने किया है जिन्होंने लिविंग सिस्टम में जेनेटिक कोड को डीकोड किया है, और ये एक मॉलिकुलर बायोलॉजी की बहुत बड़ी उपलब्धि माना गया। I have mentioned here, New York Times said, the science of biology has reached a new frontier leading to a great revolution far greater in its potential significance than the atomic or hydrogen bomb. तो ये इस तरह से molecular biology की field में एक बहुत बड़ी खोज थी। This is complete dictionary. आप इसको बहुत आराम से बना सकते हैं, UCAG, UCAG, और यहाँ पर चारों लिख दिए, और फिर आप इनको पूरा इस तरह से सिस्टम बना के 64 कोडॉन्स को बना सकते हैं। तो ये तो बात हो गई जेनेटिक कोड का साइज क्या है, जेनेटिक कोड किस तरह से स्पेसिफाई किए गए, कितने अमाइनो एसिड्स को कोड करते हैं। नाउ वी विल टॉक अबाउट
कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स ऑफ जेनेटिक कोड, यानी जेनेटिक कोड के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स होते हैं. फर्स्ट, जेनेटिक कोड इज ट्रिपलेट, जेनेटिक कोड इज कॉमालेस, इट इज डीजेनरेट, इट इज नॉन. जी सर, यू हैव 5-7 मिनट्स लेफ्ट. ओके सर. जेनेटिक कोड इज ट्रिपलेट, जेनेटिक कोड इज कॉमालेस, डीजेनरेट, नॉन एम्बिगुअस, नॉन ओवरलैपिंग, ओपन रीडिंग फ्रेम, हैज स्टार्ट सिग्नल, स्टॉप सिग्नल, यूनिवर्सल, स्पेसिफिक एंड हैज पोलैरिटी. अब मैं बहुत जल्दी से इसको, क्योंकि सर ने कहा है केवल 5 से 6 मिनट बचे, इसको मैं आपको बताती हूँ बहुत जल्दी से. फर्स्ट इज जेनेटिक कोड इज ट्रिपलेट, ये अभी हमने आपको पहले बता दिया. फ्रांसिस क्रिक, लेस्ली बर्नेट, ब्रेनर एंड टॉबिन, इन्होंने कंफर्म किया था एक म्यूटाजन के द्वारा, प्रोफ्लेविन, और उस म्यूटाजन से इन्होंने कंफर्म किया था दैट जेनेटिक कोड इज ट्रिपलेट. इसके अलावा एक एक्सपेरिमेंट और किया गया जिसमें 90 न्यूक्लियोटाइड्स को ऐड किया गया और फिर प्रोटीन को एनालाइज किया, तो उन उसमें 30 अमाइनो एसिड्स इनकॉर्पोरेट हुए. तो 30 × 3 = 90, यानी जब 90 राइबोन्यूक्लियोटाइड्स हैं तो अमीनो एसिड्स की जो नंबर होगा वो होगा 30. तो देयर आर सो मेनी एक्सपेरिमेंट विच क्लियरली इंडिकेट्स दैट जेनेटिक कोड इज ट्रिपलेट. यहाँ पे दिखाया गया है GCA, ये कोडॉन है और ये एक अमाइनो एसिड को कोड कर रहे हैं. दिस इज अगेन सेम थिंग, जेनेटिक कोड इज ट्रिपलेट कोडॉन. और फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन, बेस सब्स्टिट्यूशन, ये आप म्यूटेशन को जब भी आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा कि ये जो म्यूटेशंस हैं ये बहुत क्लियरली इंडिकेट करते हैं कि जेनेटिक कोड एक ट्रिपलेट कोडॉन है. फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन में आपने पढ़ा है पूरा फ्रेम चेंज हो जाता है, रीडिंग फ्रेम चेंज हो जाता है, और बेस सब्स्टिट्यूशन में बेस जो है वो चेंज हो जाता है. तो डिफरेंट टाइप के म्यूटेशन को आप एक्सप्लेन कर सकते हैं दैट जेनेटिक कोड इज ए ट्रिपलेट कोडॉन. दिस इज वेरी सिंपल, कॉमालेस, जेनेटिक कोड इज कॉमालेस, देयर इज नो इंटरनल पंक्चुएशन, कोई भी राइबोन्यूक्लियोटाइड खाली नहीं होता है, कोई इंटरनल पंक्चुएशन रिक्वायर्ड नहीं है. और जैसे ही एक न्यूक्लियोटाइड यहाँ पर कंप्लीट हुआ, अगेन दूसरा न्यूक्लियोटाइड दूसरे फ्रेम में स्टार्ट हो जाता है, कोई भी इंटरनल पंक्चुएशन और कॉमा की तरह कोई भी खाली जगह वहां पर नहीं होता है. वंस द ट्रांसलेशन इज स्टार्टेड, दीज आर रेड कंटिन्यूअसली. थर्ड इज जेनेटिक कोड इज नॉन ओवरलैपिंग. नॉन ओवरलैपिंग मीन्स वन राइबोन्यूक्लियोटाइड इज यूज इन वन कोडॉन, इट इज नॉट यूज इन द सेकेंड कोडॉन. आप ये देखिए यहां पर ये कंप्लीट हुआ और फिर दूसरा शुरू हुआ, ये कभी भी इनमें ओवरलैपिंग नहीं पाई जाती है. वन राइबोन्यूक्लियोटाइड इज यूज ओनली इन वन कोडॉन. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट स्लाइड, दिस इज डीजेनरेसी ऑफ जेनेटिक कोड. डीजेनरेसी ऑफ जेनेटिक कोड मीन्स एन अमाइनो एसिड कैन बी कोडेड बाय मोर देन वन कोडॉन, यानी जो डीजेनरेसी आप देख रहे हैं कि कोडॉन्स की संख्या है 64 और अमाइनो एसिड्स की संख्या है 20, दिस इज बिकॉज ऑफ डीजेनरेसी ऑफ जेनेटिक कोड. दिस इज मल्टीपल कोडिंग, इट इज ऑल्सो कॉल्ड मल्टीपल कोडिंग, यानी कि बहुत सारे एक अमीनो एसिड को कई कोडॉन्स कोड कर सकते हैं. दिस इज ऑल्सो कॉल्ड रिडंडेंसी, इसको आप एक दूसरा शब्द भी आप जान सकते हैं रिडंडेंसी. और ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिडंडेंसी या डीजेनरेसी ही एक्सप्लेन करता है कि जेनेटिक सिस्टम इस तरह से डिजाइन किया है नेचर ने जिससे कि मिनिमम म्यूटेशंस हो. सपोज अगर किसी वजह से एक राइबोन्यूक्लियोटाइड डिलीट हो जाए या खत्म हो जाए, म्यूटेशन से खत्म डिलीट हो जाए, तो ऐसा नहीं है कि पूरा सिस्टम में म्यूटेशन हो जाए. तो ये जो ससेप्टेबिलिटी को घटाता है, म्यूटेशन की ससेप्टेबिलिटी को घटाता है, तो डीजेनरेसी ऑफ जेनेटिक कोड इज वेरी इंपॉर्टेंट. और आप डीजेनरेसी को याद कर सकते हैं, मल्टीपल कोडिंग इज कॉल्ड डीजेनरेसी. दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है ये कि यहां पर आप देखेंगे कि अभी मैं इसको दूसरी स्लाइड से एक्सप्लेन करती हूँ. ये देखिए, दिस इज डीजेनरेसी, दिस इज प्रोलाइन, एंड प्रोलाइन कैन बी स्पेसिफाइड बाय दीज 4 कोडॉन्स, CCU, CCC, CCA एंड CCG. ये पार्शियल भी हो सकती है और डीजेनरेसी कंप्लीट भी हो सकती है. यहां पर आप इसको देखिए, CCU
एंड इट इज सेइंग आई विल ऑलवेज इनकोड प्रोलीन, यानी कि डीजेनरेसी तो पाई जाती है, मल्टीपल कोडॉन्स तो होते हैं, दीज आर कॉल्ड सिनोनिम्स, सॉरी, लेकिन ये एम्बिगुअस भी नहीं होता है, अनएम्बिगुअस है, यानी कि एक कोडॉन एक ही अमाइनो एसिड को स्पेसिफाई करता है. हाउएवर प्रोलीन कैन बी कोडेड बाय मल्टीपल कोडॉन्स बट सीसीयू विल ऑलवेज कोड फॉर प्रोलाइन. दिस इज कॉल्ड नॉन एम्बिगुअस नेचर ऑफ जेनेटिक कोड. तो इस स्लाइड से आप दो कैरेक्टर्स को समझ सकते हैं, डीजेनरेसी एंड नॉन एम्बिगुअस नेचर ऑफ जेनेटिक कोड. जेनेटिक कोड इज यूनिवर्सल, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. जेनेटिक कोड, वी ऑल शेयर कॉमन टाइप ऑफ जेनेटिक कोड, बट देयर आर सम एक्सेप्शंस जो मैंने यहाँ मेंशन किए हैं. माइटोकॉन्ड्रिया में कुछ एक्सेप्शनल केस होते हैं, लेकिन जनरली जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है दे ऑलमोस्ट शेयर कॉमन जेनेटिक कोड. एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू फॉर द पॉइंट ऑफ ओरिजिन ऑफ लाइफ. वी कैन से दैट वी ऑल हैव ओरिजिनेटेड फ्रॉम ए कॉमन एंसेस्टर. जेनेटिक कोड हैज पोलैरिटी, द कोड इज ऑलवेज रेड इन ए फिक्स डायरेक्शन, दैट इज ऑलवेज इन 5-3 डायरेक्शन. हमेशा जब इसको पढ़ेंगे तो 5-3 डायरेक्शन में. This is again same thing which I have told you earlier. Genetic code is non-ambiguous. Non-ambiguous means कि एक codon हमेशा एक ही amino acid को code करेगा, उसमें कोई भी confusion नहीं हो सकता. One codon cannot specify more than one amino acid. Genetic code has a start and stop signal. इसे बोलते हैं open reading frame, जिसमें start signal भी है और स्टॉप सिग्नल्स भी हैं, दीज आर कॉल्ड रीडिंग फ्रेम. और जब केवल स्टॉप सिग्नल ना हो यहां तक मान ले तो वो कहलाएगा ओपन रीडिंग फ्रेम. एयूजी इज कॉल्ड स्टार्ट सिग्नल, इट कोड्स फॉर मिथियोनीन. हाउएवर देयर आर सम एक्सेप्शन. जीयूजी आल्सो सर्व्स एज इनिशिएशन कोडॉन, यानी अगर किसी वजह से एयूजी डिलीट हो जाता है या लॉस्ट है म्यूटेशन की वजह से, तो उस रेयर कंडीशन में जीयूजी जो नॉर्मली वेलिन को कोड करता है वो एक इनिशिएशन कोडॉन की तरह काम कर सकता है. बट इन नॉर्मल कंडीशन एयूजी इज द स्टार्ट सिग्नल और इनिशिएशन कोडॉन, इट ऑलवेज कोड्स फॉर मिथियोनीन. व्हाट आर स्टॉप सिग्नल्स? देयर आर 3 स्टॉप सिग्नल्स, यूएजी, यूएए एंड यूजीए. दीज आर कॉल्ड स्टॉप सिग्नल्स और टर्मिनेशन कोडॉन, क्योंकि इनको ये किसी भी अमाइनो एसिड को कोड नहीं करते हैं. फिर ये क्या काम करते हैं? ये सेल को स्टिमुलेट करते हैं टू फॉर्म रिलीज फैक्टर. आप लोगों ने प्रोटीन सिंथेसिस पढ़ रखा होगा, रिलीज फैक्टर्स जो होते हैं वो प्रोसेस को रोकने का काम करते हैं, या कह सकते हैं ट्रांसलेशन को कंप्लीट करने का काम करते हैं. तो ये जो सिग्नल्स हैं ये किसी अमाइनो एसिड को कोड नहीं करते, बट दे इंड्यूस, दे स्टिमुलेट द सेल टू फॉर्म रिलीज फैक्टर. और इन तीनों में जो पहला कोडॉन डिस्कवर किया गया था वो था यूएजी, और इनके कुछ अल्टरनेटिव नेम्स भी हैं, अंबर, ओकर एंड ओपल, जो कि नाम दिए गए हैं कलर के बेस पर. अंबर मींस ब्राउनिश येलो, ओकर मींस पेल येलो, एंड यूजीए फॉर ओपल मीन मिल्की वाइट. तो दीज आर स्टॉप सिग्नल्स विच डू नॉट स्पेसिफाई एनी अमाइनो एसिड. अब जेनेटिक कोड अगर आप पूरा पढ़ ले और एंटी कोडॉन को ना जाने तो भी पूरा नहीं माना जाएगा. एंटी कोडॉन का मतलब हुआ कि जो टीआरएनए की जो आर्म है वहां पर जो कॉम्प्लीमेंट्री पेयरिंग होती है वो कहलाते हैं एंटी कोडॉन्स. एंटी कोडॉन में एक सबसे खास बात है कि एंटी कोडॉन्स की जो आप देखेंगे फर्स्ट बेस है और एमआरएनए का थर्ड बेस. आप देखिए इसे 5-3 डायरेक्शन में पढ़ेंगे तो दिस इज थर्ड बेस, और इसको यहां से पढ़ेंगे तो ये हो गया इसका फर्स्ट बेस. इसको हमेशा इस डायरेक्शन से पढ़ा जाता है, जी जी ए. तो इसका थर्ड बेस और इसका फर्स्ट बेस, टीआरएनए का फर्स्ट बेस, ये हमेशा बॉबल पोजीशन पे होते हैं. बॉबल का मतलब होता है अनस्टेबल. अनस्टेबल का यहां पर क्या मतलब हुआ? टाइम ओवर सर, बस केवल 5 मिनट, 2 मिनट लूंगी सर केवल. अब ये बबल वाली उछल कूद बंद कर दो.
यहाँ पर मैं आपको बस इतना सा बता देती हूँ कि अगर 61 कोडॉन्स के लिए देखें तो टीआरएनए भी 61 होने चाहिए, है ना, और तीन स्टॉप सिग्नल के लिए भी तीन अलग एंटीकोडॉन्स होने चाहिए, तो टोटल 64 टीआरएनए होने चाहिए, लेकिन टीआरएनए की संख्या इतनी ज्यादा नहीं होती है। तो वो कैसे पॉसिबल है? ड्यू टू दिस बॉबलिंग, यानी कि ये जो अनस्टेबल कंडीशन है इसकी वजह से ये कई अलग अलग तरीके से पेयर अप कर सकती है, इसीलिए इसका थर्ड और इसका फर्स्ट बेस बॉबल या अनस्टेबल कंडीशंस में कहलाता है। ये वही चीज दिखाई है, ये मैंने आपको इसमें बता दिया, आपको फर्स्ट टू बेस, पहले दो बेस स्टेबल होते हैं, केवल थर्ड बेस जो होता है वो अनस्टेबल है। हाँ, बस इसमें एक चीज और बता देती हूँ, सर ने कहा टाइम ओवर हो गया है, अगर कभी भी थर्ड पोजीशन पर इनोसिन है जो कि डेरिवेटिव है एडेनिन का, ये एक डेरिवेटिव है एडेनिन का, अगर ये थर्ड पोजीशन पर प्रेजेंट है तो ये यू सी और ए तीनों से पेयर अप कर सकता है, यानी कि बॉबलिंग की वजह से ही पॉसिबल है कि 61 डिफरेंट टीआरएनए की आवश्यकता नहीं होती है, बहुत कम टीआरएनए से पूरा काम चल जाता है। दिस इज सिंपली डिफरेंस बिटवीन कोडॉन एंड एंटीकोडॉन। थैंक यू सो मच, दिस इज ऑल अबाउट ऑफ माय प्रेजेंटेशन। थैंक यू सो मच मैम फॉर सच ए नाइस एंड इंफॉर्मेटिव लेक्चर। द प्रेजेंटेशन इज फुल ऑफ नॉलेज एंड आई होप इट विल बी वेरी यूजफुल फॉर स्टूडेंट्स। थैंक यू सो मच मैम। थैंक यू शालिनी मैम, she is my old senior colleague from Bareilly College, Bareilly, and really glad to see you here, ma'am. And thank it was you, a very sir. Nice and informative lecture, and especially the experiments you described were very important. These were the basis actually of initial findings of molecular biology. Very nice lecture, ma'am. Very informative. Sir, you and, are also a very good botanist. Thank you. I have learned a lot from your lecture. Thank you, ma'am. Thank you. अरे ये zoology के हैं. We have with us principal. Kamla Chanyal, Principal GDC Bajpur. But before handing over to her, I would like Dr. Adarsh Pandey to present a small token of our appreciation to Dr. Nirupama Dalakoti. Over to you, Dr. Adarsh Pandey. Thank you, sir. Undoubtedly, it was a nice presentation by Dr. Shalini. And society is very much happy with the effort of Dr. Nirupama Dalakoti, ma'am, who has been co-convener, co-organizing secretary, co-reporter of all the lecture series being held by the SRBS in association with the Christ Church College or is from Government Degree College, Bajpur. So society is acknowledging Dr. Nirupama Dalakoti by presenting a certificate of appreciation from Society for Research in Biological Science. Thank you so much, Dr. Nirupama Dalakoti, ma'am, and I promise you, I assure you that in the future, the society will do definitely something for you. And now, for now, the society is presenting a certificate of appreciation to you. Kindly accept this honor from the society and keep in touch for all many lectures. Thank you so much. God bless you. Kudos to you. Over to you, Dr. Upriti. Thank you so much, sir, for your golden words. I would like to listen. I am very happy. Thank you, sir. Thank you so much. Most welcome. Okay. Sir, now, I would like to call upon our principal for the valedictory speech. Over to Dr. Kamla Chanyal, principal of Government PG College, Bajpur. समस्त सम्मानित सदस्य, आप सब जानते हैं लाइफ साइंस या जीव विज्ञान प्राकृतिक विज्ञान की एक बृहद शाखा है। इसे परिभाषित करना एक कठिन कार्य है। विज्ञान की इस शाखा में तकनीकी विकास के कारण पिछले एक सदी से भी कम समय में अभूतपूर्व बदलाव हुए हैं। शरीर जैविक क्रियाओं और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी जैसे क्षेत्रों में जहां कई पुराने सिद्धांत ध्वस्त हुए हैं, वहां अभी भी बहुत से रहस्य व पहेलियां अनसुलझी ही हैं। सूचनाओं और प्रयोगों को हर क्षण की
एक नए अंतरिक्ष की ओर खुलती है। इस तेजी से बदलते हुए विषय और मानव जीवन पर इसके प्रभावों का एक उदाहरण हमें कोरोना संक्रमण काल में देखने को मिलता है, जहां पूरा विश्व जीव विज्ञानियों की ओर आशा से देख रहा है। इस संक्रमण काल में भी शिक्षकों द्वारा छात्र छात्राओं हेतु शिक्षा के नए माध्यमों का प्रयोग एक बहुत ही शुभ संकेत है। ऑनलाइन माध्यम से शिक्षण के क्षेत्र में हो रहे प्रयोगों में राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय बाजपुर एवं SRBS द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित व्याख्यान मालाएं अत्यंत सफल आयोजन सिद्ध हुए हैं। मैं उन सभी शिक्षाविदों को हृदय से धन्यवाद प्रेषित करती हूं जिन्होंने इस व्याख्यान माला में अपने व्याख्यान प्रस्तुत किए और उनको भी जिन्होंने अपनी उपस्थिति से हमें गौरवान्वित किया। मैं डॉक्टर आदर्श पांडे, डॉक्टर अतुल उप्रेती, डॉक्टर जया कांडपाल और डॉक्टर निरुपमा डालाकोटी को उनके प्रयासों एवं श्रम के लिए बहुत बहुत बधाई देती हूँ और आशा करती हूँ कि भविष्य में भी ऐसे ही और नए प्रकार के कार्यक्रमों का आयोजन आप लोगों के द्वारा किया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू मैम फॉर अ काइंड वर्ड्स। थैंक यू सो मच मैम। कार्यक्रम के समापन की ओर बढ़ गए हैं।